अगर आप भी एक कबड्डी प्लेयर हो या किसी भी स्पोर्ट्स के एथलीट हो तो आपको भी वीक में एक दिन हिल्स रनिंग या हिल्स वर्कआउट को जरूर ऐड करो। आज का वर्कआउट किसी जिम में नहीं था, किसी ग्राउंड में नहीं था, पहाड़ों पर था, नेचर के बीच, खुद के अगेंस्ट, जहां हवा तेज थी, पत्थर थे और सिर्फ एक चीज चली, वो है विल पावर। जो भी लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं या कोई एथलीट है, ट्राई करो हिल वर्कआउट्स। ये तुम्हारे स्ट्रेंथ एंड स्टैमिना को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा। अगर आपको भी आपकी पावर टेस्ट करनी है तो एक सेशन नेचर के साथ। नेक्स्ट वर्कआउट कहाँ होना चाहिए? ड्रॉप योर आइडियाज।